हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ विथ होम्योपैथी। मैं डॉक्टर एस के पटेल करेली। आज का टॉपिक है हमारा ड्राई एलर्जिक कफ। ये मोस्टली सभी लोगों को इफेक्ट करता है, खासकर बच्चों में इम्यूनिटी कम होने की वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसमें सूखी खांसी आती है, सीने में जकड़न होती है, बच्चों को परेशानी होती है, कफ निकलता नहीं, गले और सीने में दर्द होने लगता है। कई बार इसके साथ में फीवर भी आ जाता है। आज इसका होम्योपैथिक ट्रीटमेंट बताने जा रहे हैं। पहली मेडिसिन है हेजलैब का कफ सेट ड्रॉप। 15-15 बूंद 1 चम्मच गुनगुने पानी में 3 बार। वैक्सन का कफ 8+ सायरप 1-1 चम्मच आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 3 टाइम। साथ में आप हेल्दी डाइट रखिए। रोज़ सुबह गुनगुना पानी हल्दी डाल के पिएं। साथ में गुनगुने पानी में नमक हल्दी डाल के गरारे करें। थैंक यू वेरी मच।